अचानक ही जो है ना मकान हमारा गिर गया। हमने रेक्सो वालों को फ़ोन किया है, इनकी बहुत मेहरबानी है, फ़ौरन आए हैं। और एक मेरी बीवी थी, एक मेरी बेटी थी, एक ये मेरा छोटा बेटा था, एक मैं था। हम कमरे में बंद थे, एक कमरा हमारा गिर गया था, 2 कमरे थे। इन्होंने बड़ी मुश्किल से, बड़ी जद्दोजहद से, बड़ी मेहनत से जो है ना दरवाजे काट के और हमें रेस्क्यू किया है। इन लोगों की बहुत मेहरबानी है और ये अच्छा निज़ाम बनाया हुआ है। हम गरीबों के लिए बहुत अच्छा किया है इन्होंने।